नॉलेज सेंटर के दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कुछ खौफनाक खलाई आवाजों के बारे में। सिर्फ हम बात ही नहीं करने वाले, बल्कि हम इन आवाजों को सुनने वाले भी हैं, जो कि नासा ने जारी कर दी हैं। इन आवाजों ने पूरी दुनिया को अपनी तरफ माइल कर लिया है। दोस्तों, अगर आप भी ये सुनना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक देखिए। नासा ने खिलाफ में रिकॉर्ड की गई आवाजें जारी कर दी हैं, जिसे सुनकर लगता है कि तमाम सियारे बहुत खतरनाक हो रहे हैं। नासा का इन आवाजों को जारी करना कोई खौफ फैलाना नहीं है। हालून अमेरिका में मनाया जाने वाला एक त्योहार है, जिसमें सब लोग ड्रोने मास्क लगाकर घूमते हैं। नासा ने असल में जो आवाजें जारी की हैं वो असल में रेडियो एमिशंस हैं। यहाँ पर दोस्तों मैं बताते चलूं, एमिशंस का मतलब खारिज होना है। नासा का कहना है कि प्लाज्मा में इसकी आवाजें ऐसी होती हैं जैसे समंदर की तेज मौजें। नासा ने जो दूसरी आवाजें जारी की हैं, इनमें जायल और मुश्तरी की आवाजें भी शामिल हैं। तो अगर आप भी सुनना चाहते हैं इन आवाजों को तो इस वीडियो को आगे देखते रहें। और थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अल्लाह हाफिज़।